यह है दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर शिप जिसका नाम है MSC अरीना। तो आखिर इसकी स्पीड कितनी है और इसमें एक साथ कितने कंटेनर्स को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, आइए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, MSC अरीना से पहले दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर शिप एवरग्रीन था, जो कि एक साथ करीब 24,000 कंटेनर्स को ट्रांसपोर्ट कर सकते थे। लेकिन 2023 में MSC अरीना 24,346 कंटेनर्स को ट्रांसपोर्ट करके दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर शिप का रिकॉर्ड बना लिया। इसकी लंबाई 400 मीटर और चौड़ाई 61 मीटर है। MSC अरीना का वजन 2,40,700 टन है। इतना भारी होने के कारण इन जहाजों को चलाना जितना मुश्किल होता है, उनसे कई